for is true bond servants today. In this age, in this time. इस युग में इस समय के अंदर परमेश्वर अपने बंदी दासों को देख रहा है. You know, and let me just turn you to another scripture. एक और वचन को हम देखें. Psalms 40. भजन संहिता और 40 अध्याय. Psalms 40. The book of Psalms and chapter 40, 40. Verse 6, to save some time. Sacrifice and offering thou didst not desire. Mine ears hast thou opened. Burnt offering and sin offering hast thou not required. Then said I, Lo, I come. In the volume of the book it is written of me. I delight to do thy will, O my God, yea, thy law is within my heart. Now we know that this is also a messianic prophetic expression. और हम जानते हैं कि ये एक मसीह के विषय में एक भविष्यवाणी के रूप में भी है. We see that this same scripture is quoted in the book of Hebrews, chapter 10. और इब्रानियों की पुस्तक और 10वें अध्याय के अंदर भी इसी वचन का वर्णन है. You know, but before we go further, I just want to bring your attention to verse 6 here. It says, "Sacrifice and offering thou didst not desire; mine ears hast thou opened." That word "open" also means pierced. और यहाँ पर जो कहता है कि कुर्बानी और नजर को तू पसंद नहीं करता, तूने मेरे कान खोल दिए हैं. You know, if you have an envy with anyone, you will read that very clearly. It says pierced. और यदि एनआईवी की बाइबल किसी के पास हो तो वहाँ स्पष्टता से लिखा है कि कान छेदा गया. My ears has thou pierced. और मेरे कान तूने छेदे हैं. Sacrifice and offering thou didst not desire. और बलिदान और नजर की चीजों को तू नहीं चाहता. Mine ears has thou pierced. तूने मेरे कान छेदे. So here the psalmist is talking about a bond servant. और यहाँ पर भजन संहिता का लेखक वो एक बंदी सेवक के बारे में लिखता है. The Psalm of David. ये दाऊद का भजन है. And we see here David is talking about a bond servant. और हम देखते हैं कि दाऊद यहाँ पर एक बंदी सेवक की बात करता है. You know, he says that, Lord, you have opened my ears. He says, you have pierced my ears. I am your bond servant. और वो कहता है कि तूने मेरे कान खोले हैं और मेरे कान छेदे हैं. मैं तेरा बंदी दास हूँ. You know, many times we talk about the opening of our ears. और बहुत सी बार हम बात करते हैं कि हमारे कान खोलना. Saints, the opening of the ears would talk about the piercing of our ears. और कान खुलना का अर्थ यह है कि हमारे कान को छेदा. You know, being in a place of a bond servant unto the Lord. और ऐसे भूमि स्थान में आना जहाँ पर के हम प्रभु के लिए एक बंदी दास बन जाएं. You know, when you read the scriptures. और जब हम वचनों को पढ़ते हैं. Ear is a member of the body which symbolizes obedience. और कान एक ऐसा अंग है देह का जो के बतलाता है आज्ञाकारिता को. You know, so ear always symbolizes obedience. तो कान हमेशा ये बतलाता है आज्ञाकारी. Opening of the ear talks about a piercing and a giving in submission to the Lord. और कान का खुलना उसको छेदना बतलाता है कि अपने आप को प्रभु के अधीनता में ले आए. Therefore, being a bond servant, और इसलिए एक बंदी दास रहना, it signifies a people who have an open ear to what the Lord has to say and obey. और इसका अर्थ यह है, कान खुलने का अर्थ यह है कि वो एक ऐसे लोग हैं जो सुनते हैं कि प्रभु ने क्या कहना है ताकि वो उसकी आज्ञा का पालन करें. When one could be free,
और जब एक स्वतंत्र हो सकता है one could do what he wants to do. और जब एक व्यक्ति जो चाहे वो कर सकता है he chooses to listen to God and obey him. लेकिन वो ये चुनता है कि परमेश्वर की सुने और उसकी आज्ञाकारी करे. It is a great challenge even today, saints of God. और वो एक बहुत बड़ी चुनौती आज भी है परमेश्वर के लोगों. You know, here we find the Lord Himself to be a bond servant under the Father. और यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रभु स्वयं पिता परमेश्वर के लिए एक बंदी दास है. You know, we see the Lord Jesus Christ was a bond servant under the Father. और हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह पिता परमेश्वर के लिए भी एक बंदी दास था. He was equal with the Father. और वो पिता की समानता में था. He was equal with the Father. और पिता के बराबर था. Yet he humbled himself. और फिर भी उसने अपने आप को नम्र किया. Took the form of a bond servant. और उसने एक रूप लिया उस बंदी. That's a tremendous example for you and for me. और वो आपके और मेरे लिए एक बहुत अद्भुत उदाहरण है. He is our example. क्योंकि वो ही हमारा उदाहरण है. He is a pattern for you and for me. और हमारे और आपके लिए वो एक नमूना है. Saints, God knows what is our need today. परमेश्वर के पवित्र लोगों परमेश्वर जानता है कि हमारी आवश्यकता आज क्या है. You know why many a time people can't hear God. और बहुत से लोग परमेश्वर को नहीं सुन सकते. क्यों? The reason is कारण ये है. They have their own ways. उनके अपने तौर तरीके हैं. They want to walk in their liberty. वो अपनी स्वतंत्रता में चलना चाहते हैं. They want to choose their freedom. और वो अपनी आजादी को चुनना चाहते हैं. What is wrong in this? और इसमें कौन सी? What is wrong in that? उसमें क्या गलत है? This is okay. ये ठीक है. But a bond servant is और लेकिन एक बंदी दास और उसने अपनी स्वतंत्रता और आजादी अपने स्वामी को सौंपी. So was Jesus Christ. और इसी प्रकार से यीशु मसीह. It is by his sacrifice you have been saved. और इस बात को स्मरण रखें कि उसके बलिदान के द्वारा ही Because आप बचे हैं. क्योंकि वो पिता के लिए एक बंदी दास बना रहा. Until his death on the cross. और उस क्रूस के मृत्यु तक. It was through that you have been brought unto God. और उसी के द्वारा आप परमेश्वर तक लाए गए. और आपका मेल परमेश्वर के साथ हो गया. और आपका उद्धार में आपको लाया गया. और उस जीवित परमेश्वर के एक रिश्ते में आपको लाया गया. एंड गॉड एक्सपेक्ट्स यू टू बी एंड आई टू बी अ बॉन्ड सर्वेंट अनटू हिम. और परमेश्वर चाहता है कि आप और मैं उसके लिए एक A bond servant under the Father. तो हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह भी अपने पिता परमेश्वर के लिए एक बंदी दास था. उसने अपने आप को नम्र किया. Though equal with God. यद्यपि वो परमेश्वर के साथ बिल्कुल बराबर था. You know, we read about the Lord. और प्रभु के विषय में हम पढ़ते हैं. In Isaiah 42. इज़ाया की पुस्तक और उसके 42वें अध्याय में. Concerning the Lord. और प्रभु के विषय में देखिए वहाँ अभिव्यक्ति क्या है. Isaiah 42. इज़ाया की पुस्तक और 42वें अध्याय. Verse 1. Behold my servant, my bond servant, whom I uphold, mine elect, in whom my soul delighteth. I have put my spirit upon him. He shall bring forth judgment to the Gentiles. Behold my bond servant. और देख मेरे उस बंदी दास को. About the Lord Jesus. और यहाँ पर एक भविष्यवाणी का अभिव्यक्त है प्रभु यीशु मसीह के विषय में. Behold my bond servant. और देखो मेरा वो whom I uphold. और जिसको मैं देखता हूँ. Mine elect. मेरा चुना. In whom my soul delights. और जिसमें मेरी आत्मा आनंदित होता है. I put my spirit upon him. और मैंने अपना आत्मा उसमें डाला. He shall bring forth judgment to the Gentiles. और वो अन्य जातियों के लिए न्याय लाएगा. He shall not cry nor lift up. Nor cause his voice to be heard in the street. और ना चिल्लाएगा और ना शोर करेगा. ना बाजारों में उसकी आवाज सुनाई देगी. A bruised reed shall he not break, and the smoking flax shall he not quench.
He shall bring forth judgment unto truth. एक मसले में सरकंडे को ना तोड़ेगा और टिमटिमाती बत्ती को ना बुझाएगा, वो धार्मिकता से न्याय करेगा. He shall not fail nor be discouraged till he have set judgment in the earth and the isles shall wait for his law. और वो नाकाम नहीं होगा ना हिम्मत हारेगा जब तक कि न्याय को इस पृथ्वी पर कायम ना करे. Behold my bond servant. और देख मेरे उस बंदे. So we see that the Lord Jesus Christ was a bond servant under the master. तो हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह भी अपने पिता परमेश्वर के लिए एक बंदी. Isaiah chapter 55. Isaiah की पुस्तक और 55 अध्याय. Sorry, 50, not 55. 50 अध्याय. Isaiah chapter 50. Verse 5. पांचवा वचन. Again here is a prophetic messianic expression. The Lord has opened my ear and I was not rebellious, neither turned away back. परमेश्वर ने मेरे कान खोल दिए और मैं बागी बरगश्ता ना हुआ. Yes. और मैंने अपनी पीठ पीटने वालों की. The Lord God has opened my ear. He has pierced my ear. और पिता परमेश्वर ने मेरे कान खोले यानी कि मेरे कान छेदे. And I was not rebellious. और मैं उसका विद्रोही नहीं हुआ. Turned away back. और ना मैंने पीठ मोड़ी. And how obedient he was. और वो कितना आज्ञाकारी था. I gave my back to the smiters and my cheeks to them that plucked off the hair. I hid not my face from shame and spitting. मैंने अपनी पीठ पीटने वालों के और अपनी दाढ़ी नोचने वालों के हवाला की. मैंने अपना मुंह रुसवाई और थूक से नहीं छिपाया. For the Lord God will help me, therefore shall I not be confounded, therefore have I set my face like a flint. I know that I shall not be ashamed. और पिता परमेश्वर मेरी सहायता करेगा, इसलिए मैं लज्जित ना होऊंगा. इसलिए मैंने अपना मुंह संखारा की मानिंद बनाया. He is near that justifieth me. और वो मेरे निकट है जो मेरा न्याय. Who will contend with me? और जो मेरे साथ होगा. Let us stand together. हम एक साथ खड़े. Who is my adversary? और कौन मेरा विरोधी है? Let him come near me. वो मेरे निकट है. You know, and all this thing, one thing we see, how he was committed to the Father. और किस प्रकार से हम देखते हैं इन सब चीजों में वो अपने पिता की अधीनता में था. You know, Jesus was a bond servant unto the Father. और प्रभु यीशु मसीह अपने पिता के लिए एक बंदी सेवक. We see again in the book of Hebrews. इब्रानियों की पुस्तक में हम देखते हैं. And chapter 10. दसवें अध्याय में. Hebrews chapter 10. इब्रानी 10 अध्याय. Verse 5. पांचवा वचन. Wherefore when he cometh into the world he saith, sacrifice and offering thou wouldst not, but a body hast thou prepared me. In burnt offering and sacrifices for sin thou hast had no pleasure. Then said I, Lo, I come. In volume of the book it is written of me, to do thy will, O God. A body hast thou prepared me. एक देह तूने तैयार की है. Yes, a body. एक देह. So we find the Lord Jesus Christ as a bond servant of the Father. तो यहाँ भी हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह को जो अपने पिता के लिए एक बंदी दास के रूप में है. परमेश्वर के पवित्र लोगों. You know, our spiritual progression today will so much depend upon if our ears have been truly pierced. हमारी आत्मिक बढ़ोतरी इस बात पर पूरी तरह से निर्भर है कि हमारे कान छेदे गए हैं. Something that we need to ponder over. और ये कुछ ऐसी चीज है जिस पर हमने विचार विमर्श करना है. You want to be a servant
or you want to be a bond servant under the Lord. आप प्रभु के लिए एक दास बनना चाहते हैं या एक बंदी दास बनना चाहते हैं? The choice is yours. चुनाव आपका खुद का है. But I can say one thing with deep convictions. और पूरे गहरे एहसास के साथ मैं एक बात कह सकता हूँ. You can never be part of the bride if you are not a bond servant. आप उस दुल्हन का भाग कभी नहीं बन सकते यदि आप वो बंदी दास नहीं हैं. Is to do His will. क्योंकि उसने उसकी ही इच्छा को पूरा करना है. सबमिट टू हिम इन ऑल थिंग्स. हर चीज में उसको समर्पित हो. सो हियर इज द चॉइस. और यहां पर ये चुनाव आपका है. यू हैव योर लिबर्टी. आपके पास अपनी. यू हैव योर फ्रीडम. और आपके पास आजादी है. टुडे मेनी आर वांटिंग टू वॉक इन देयर फ्रीडम. और आज बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपनी आजादी में चलना चाहते हैं. यू कैन हैव योर ओपिनियन. अपनी राय आप ले सकते हैं. यू कैन हैव योर जजमेंट. अपने न्याय आप ले सकते हैं. यू कैन टॉक मेनी थिंग्स यू वांट टू टॉक. और बहुत सी बातों की चर्चा कर सकते हैं जो चाहते हैं. यू कैन हैव योर ओपिनियंस ऑन एवरी मैटर. और हर बात में अपनी राय आप दे सकते हैं. बट वेयर विल इट टेक अस. वो हमें कहां ले जाएगी अंत में? आर यू विलिंग to be pierced? Are you willing to say to him, Lord, I have the liberty, but I surrender my liberty to you. क्या आप छिदना चाहेंगे? और क्या आप प्रभु को आप ये कह सकते हैं कि मेरे पास स्वतंत्रता है, मैं जा सकता हूँ, लेकिन मैं तेरी सेवा करना चाहूँ? Are you willing to walk up to the doorpost and say, Lord, pierce my ears? और क्या आप इच्छुक हैं कि द्वार की चौखट तक पहुंचे और कहें, प्रभु तुम मेरे कान. Leave a mark upon my ear. और मेरे कान के ऊपर तो अपना चिन्ह डाल दे. A mark that can be seen by everyone. और वो चिन्ह जो कि हर एक के द्वारा देखा जा सके. That I am sold out to you, Lord. और मैं तेरे से इतना प्रेम करता हूँ. That I am a servant forever, not for few days. और कुछ दिनों के लिए नहीं, परंतु सर्व सदा के लिए. But मैं तेरा दास हूँ. All the days of my life. और मेरे जीवन के सारे दिन. That's a challenge, saints of God. और यही चुनौती है परमेश्वर के पवित्र लोग. That is a challenge in this hour. इस वर्तमान समय में, in this hour of deterioration, और ये समय जो कि उतार का समय, in this hour of decline of God's people, और जो कि परमेश्वर के लोगों के अंदर उतार का समय, where the church of Christ has become a kind of a laughing stock before the world today, और जहाँ पर मसीह की कलीसिया संसार के सामने एक मजाक और हंसी बन गई, the church has become a platform for everything today in the world, और कलीसिया जो है संसार की सारी चीजों के लिए एक प्लेटफॉर्म बन चुका है. The church is into all activities. और सारे कार्यों के अंदर वो. She is given to all kinds of social activities. और सारे सामाजिक कार्यों में उसने अपने आप को दे दिया है. But that's not what she is called to. और लेकिन इस चीज के लिए वो नहीं बुलाया. She is not called to run orphanages. और वो यतीम खाने चलाने के लिए to start this and that. और ये और वो किसी सेवा को शुरू करने के लिए. She is not called to start schools. और स्कूलों को चलाने के लिए नहीं. What scripture tells about that? और वचन में बताए कौन. It's not there in the scripture. और वचनों में ये बात. It's not in the first century. और पहली शताब्दी में भी. But today the church is into social actions. और लेकिन आज कलीसियाएं जो है वो सामाजिक सेवाओं में लगे हैं. Kind to other people. और मैं इसके बाद नहीं कि कलीसियाओं को. और लेकिन ये जो इन सारी चीजों में वो जा चुकी. She is into all this at the cost of her primary call. और जो उसके उसके कीमत पर वो सारी चीजों में चली गई. और लेकिन वो सब उस चीज को छोड़कर सब में. अंडर व्हिच शी हैज बीन इनिशियली कॉन्स्टिट्यूटेड एंड कॉल्ड फॉर. और जिसके लिए उसे बुलाया गया था, बनाया गया था प्रथम, उसको छोड़कर सब. हम ऐसे भयंकर समयों में रह रहे हैं. Such times of decline and deviation. और एक ऐसा समय जो कि उतार का और भटकने का है. He that would judge will judge all things. और वो जो न्याय करेगा वो समस्त वस्तुओं का न्याय करेगा. So may God help us in these days. तो परमेश्वर इन दिनों में हमारी सहायता करे. God is calling unto Himself a people who would be His bond servants. Unto whom He will unveil. परमेश्वर ऐसे लोगों को बुला रहा है जो उसके लिए बंदी दास बनेंगे, जिनके ऊपर से वो पर्दा हटाएगा कि वो अपनी वस्तुएं उन्हें दिखा सके. Who then are the bond servants of the Lord today?
दे। तो आज प्रभु के लिए वो बंदी सेवक कौन है? They are those who have joyfully given all their thanks. वो ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी खुशी से अपनी सारी योजनाएं जो हैं वो दे दी, all समर्पित कर दी। All their ambitions. उनकी सारी अभिलाषाएं और सब जो उनकी इच्छाएं थी वो उन्होंने समर्पित कर दी। All their rights. उनके सारे अधिकार भी। They can have their ambitions. अपनी अभिलाषाओं को। They can have their own plans. और अपनी योजनाओं को रख सकते हैं। They can have their own rights. अपने अधिकारों को वो रख सकते हैं। They can choose things for themselves. और वो अपने लिए चीजों को चुन सकते हैं। But लेकिन they have joyfully given it all to the Lord. अपनी खुशी से सब कुछ प्रभु को समर्पित कर दिया है। Such ones, ऐसे लोग who have pierced their ears, जिन्होंने अपने कान छिदवा दिए, they can hear the Lord's word voice. और परमेश्वर की आवाज को वो सुन। The Lord has opened my ears. प्रभु ने मेरी आंखें खोली हैं। There is a piercing of our ears where we begin to hear that voice which we have never heard before. और हमारे कानों का एक छिदना है जहां पर के हमने उस आवाज को सुनना है जो कभी नहीं सुनी। And many cannot hear that voice, saints. और बहुत से इस आवाज को नहीं सुन सकते। Because they refuse to bore their ears. क्योंकि उन्होंने कान छिदवाना मना कर दिया। The same Hebrew word is also used for dig.